क्या हुआ? यार घर वालों के खर्राटों ने सोने नहीं दिया, बहुत नींद आ रही है। पर ये खर्राटे आते क्यों हैं? चलिए जानते हैं और ये भी जानेंगे कि कब ये किसी बड़ी प्रॉब्लम का साइन हो सकते हैं। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि खर्राटे आते क्यों हैं। डॉक्टर से ही जानिए। कॉमन प्रॉब्लम है स्नोरिंग की। जब आप सोते हैं तो मसल्स आपके वीक हो जाते हैं, थोड़े लूज हो जाते हैं, मसल्स आपके रिलैक्स हो जाते हैं और जो अंदर सांस की जो नली होती है पतला हो जाता है, छोटा हो जाता है। आप अंदर सांस खींचते हैं तो थोड़ा सा ऑब्स्ट्रक्शन होता है और उससे जो है वाइब्रेशन आ जाता है। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, सांस रुकता भी है सोते सोते। बॉडी में स्ट्रेस हार्मोन्स बढ़ जाते हैं और उस वजह से जो है लोगों में ब्लड प्रेशर आ सकता है, हार्ट इलनेस आ सकती है, नींद टूटती रहती है। अगर आप खर्राटों को कम करना चाहते हैं तो दिन का एक रूटीन फॉलो कीजिए। स्मोकिंग और अल्कोहल से कीप डिस्टेंस प्लीज। अपने वेट को जरूर कंट्रोल कीजिए और नाक को साफ रखिए। एक तरफ पलट कर सोएं, पोजीशंस बदलते रहें। जहाँ तक नॉर्मल खर्राटों की बात है तो मोस्ट ऑफ द केसेस में ट्रीटमेंट इज पॉसिबल।